Hello, students. So after a very long time, I am seeing you again. This session is particularly for people who wanted to ask some doubts, जिनको बहुत सारे doubts थे, solutions बहुत सारे लोग prepare कर रहे हैं. और हमने एक 1000 important question bank करके maths का upload करा हुआ है MathonGo app के अंदर. So हमारा target था कि यार बहुत सारे लोग solutions मांग रहे थे हमारी worksheets के, हमारे 1000 question bank के, और कईयों के बहुत relevant questions भी हैं. So what we came up with is something called MathonGo discussions. Something very new and in fact one of the best platforms to ask your doubts for IIT JEE mathematics section. So हमने क्या invent करा? हमने एक mathematics की forum बनाई जिसमें आप अपने doubts put up कर सकते हैं और बच्चे अपने solutions photo खींच के post कर सकते हैं. But इसमें important बात क्या है? ये बहुत ज़्यादा monitored forum होगा. मतलब इसमें कोई भी unchained activity नहीं होगी. You cannot write anything that you want except good solutions, good explanation, good questions you can post. Otherwise, you will not be allowed to post anything on the forum. Okay, that's very specific of this particular thing. So I'm just going to give you a glimpse of what is MathonGo discussions all about so that you can yourself see ki yaar isme itna productive kaam kaise kar sakte hain hum log. ठीक है, सो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो आप सॉल्व करते हैं प्लीज डू शेयर. राइट, एजुकेशन इज ऑल अबाउट शेयरिंग. मान लीजिए आपने एक क्वेश्चन सॉल्व करा है और आपकी वजह से वो कोई और बच्चा भी, शायद एक नहीं हजारों बच्चे आपके सॉल्यूशन से फायदा उठा सकते हैं. इट्स अ बिग थिंग, इट्स अ वेरी बिग थिंग. ठीक है, तो अगर आपको एक किक देता है, सो फॉर एग्जाम्पल 1000 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैंक पार्ट वन का, फॉर एग्जाम्पल 250 नंबर क्वेश्चन या 250 नंबर क्वेश्चन यू हैव बीन एबल टू अटेम्प्ट करेक्टली, यू कैन जस्ट क्लिक द स्नैपशॉट ऑफ द सॉल्यूशन and post it over there so that the other students who are not able to solve that questions will get your help. Okay, very very simple strategy, got it? So I'm going to show you how you have to use it. Why? Because it is one of the most monitored platform. Ek hota hai forum jo khulle aam chal raha hai jis pe yaar aapko nahi samajh aa raha usko kaise use kare. It's not something like that. So this is something what we came up with. Okay, so you can see that these are three tabs. 1000 most important questions 1, 2, 3, JEE mains, MathonGo worksheets, Pathshala worksheets and your doubts. So for example, agar aap isme andar jate hain 1000 most important question part 1 mein, sare questions already posted hain. Can you see that? All the questions are already posted. To aap kya karenge? Yahan par gaye, click kara. For example, ye kaun sa question number hai? 349. So already question number likha hua hai. Aapko kuch nahi karna hai, apna yahan par click karna hai. Kya karoge? ये आइकन अटैच, अटैच में वो क्या पूछेगा आपसे कि भाई आपको कौन सी फोटो अटैच करनी है. सो फॉर एग्जांपल मैं डेस्कटॉप पे बैठा हूँ, अपने कंप्यूटर पे बैठा हूँ, सो इट इज शोइंग मी दिस पर्टिकुलर ऑप्शन. अब मोबाइल पे बैठे तो क्लिक करें, लिखें और आंसर भेज दें. ठीक है, वी विल ऑल्सो रेट द बेस्ट सोल्यूशन अमंग हेयर. जिस भी बच्चे का हमें लगेगा बेस्ट सोल्यूशन है, इट विल बी रेटेड. सो दिस इज हाउ इट इज गोइंग टू वर्क. बहुत प्यारी फोरम बनाई है, बहुत मेहनत से फोरम बनाई है, तुम्हें दिख रहा होगा कि कितनी मेहनत मारी है कि सारे क्वेश्चन ऑलरेडी लिखे हुए हैं. तो अगर तुम्हें क्वेश्चन ही ढूंढना है तो देखो सर्च फोरम पे जाके आप सिर्फ क्या लिखें, क्वेश्चन नंबर लेट्स से 120. ठीक है, अगर आप ऐसा लिखे और सर्च मारोगे तो देखो अपने आप आएगा क्वेश्चन नंबर 33 पार्ट 169, जिस जिस जगह पे ये चीज रिलेवेंट होगी क्वेश्चन. सो जैसे देखो क्वेश्चन लिखा है हमने, क्वेश्चन नंबर नहीं लिखा है, तो आप लिखो क्वेश्चन 120. देखो आप क्वेश्चन 120, क्वेश्चन 120 लिखते हो, देख रहे हो कितनी इंपॉर्टेंट चीज है. क्वेश्चन 20 तीनों पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 में था, तो सर्च करने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, सीधा क्वेश्चन आ गया, आंसर करना शुरू करें. क्लियर गाइस? फॉर पीपल हु आर लुकिंग टू सॉल्व देयर ओन डाउट्स, दिस इज योर ओन डाउट सेक्शन. आप यहां पर जाके लिखें, प्लीज रीड द रूल्स ऑफ पोस्टिंग. प्लीज कीप इन माइंड दैट सबसे पहले जो भी आप कुछ पोस्ट करेंगे वो मॉडरेशन के लिए आएगा. मॉडरेशन का क्या मतलब है? एज अ मॉडरेटर जो एडमिन है वो पहले उसे अप्रूव करेगा. कोई फॉल्स लैंग्वेज यूज नहीं करनी है किसी भी प्रकार की क्वेश्चन लिखते वक्त. ठीक है, प्लीज कीप दिस इन माइंड. क्वेश्चन का डाउट लिखते हो तो सॉल्व लिखोगे कैसे? स्टार्ट अ डिस्कशन यहां पर लिखना है, डिस्कशन का टाइटल लिखो, ढंग से लिखो, क्वेश्चन लिखो, यहां पर क्वेश्चन लिखो. प्लीज डू दैट. अगर आप ये नहीं कर पाओगे तो प्रॉब्लम जरूर आएगी आगे चल के. लेट्स स्टार्ट यूजिंग दिस प्लेटफॉर्म. इन केस इफ यू फील दैट देयर इज समथिंग मिसिंग, डू राइट टू अस. ये देखो नीचे हमने कैटेगराइजेशन भी करी हुई है कि आप अपने क्वेश्चन को टैग कर सकते हो कि कौन से चैप्टर का था. सो फॉर एग्जांपल अभी कोई डेफिनेट इंटीग्रेशन या टैगिंग नहीं होगा,
पर अगर आप आगे चल के टैगिंग करते हो तो टैगिंग करना शुरू करें क्वेश्चंस को, ठीक है। राइट अ पोस्ट डिस्कशन जिसमें आप डालेंगे यहाँ पर कुछ ना कुछ, दैट दिस इज अ ट्रिग्नोमेट्री प्रॉब्लम फॉर एग्जाम्पल, और इस तरीके से सॉल्व करना शुरू करेंगे, डालेंगे यहाँ। पोस्ट करते वक्त आपसे पूछा जाएगा कि टैग कौन सा है, कीप दैट इन माइंड कि टैग डालना है, अदरवाइज यू कैन स्टार्ट पोस्टिंग। गॉट इट गाइज? सो वी हैव पुट इन अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क हियर, बहुत मेहनत लगी है इस प्लेटफॉर्म को बनाने में। क्यों? क्योंकि आप नोटिस करो तो क्वेश्चंस बहुत सारे लिखे हुए हैं और इतनी ब्यूटीफुल तरीके से प्रेजेंट करे गए हैं कि आपको यूज करने में मजा आने वाला है इस चीज को, राइट? सो स्टार्ट यूजिंग इट, मेक दिस प्लेटफॉर्म शेयरेबल एज मच एज पॉसिबल सो दैट एवरीबडी कैन यूटिलाइज दिस टू द मैक्सिमम, राइट? सो हो सकता है जो आपने सॉल्यूशन लिखा हो वो हजारों लोगों को हेल्प करे, विच इज द बिगेस्ट अचीवमेंट, दैट इज व्हाट वी गाइस आर ट्राइंग टू डू। सो मे बी यू कैन ऑल्सो बी द पार्ट ऑफ दिस सेम मिशन हियर। एंड यस, डू नॉट फॉरगेट, लास्टली वी आर कमिंग अप विद टूनाइट 9 o'clock, 9 to 9:30। आज पढ़ाई पे चर्चा का दिन है तो पढ़ाई पे चर्चा सेशन आर बैक। इन दिस कमिंग वीक वी आर अगेन बैक विद आवर पाठशाला सेशंस विद जेईई मेंस पास ईयर एनालिसिस। तो वी आर बैक विद अ फुल फ्लो अगेन। एक हफ्ते का बीच में ब्रेक आया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पढ़ाई फिर भी कर लेंगे हम लोग। ऑलराइट, स्टार्ट यूटिलाइजिंग MathonGo फोरम, दैट्स इट। डिस्कशंस फॉर एड्रेस, इफ यू वांट टू सी एड्रेस, चेक इन द डिस्क्रिप्शन बिलो, इट्स ऑलरेडी देयर, MathonGo.com/discussions, जबकि वो नीचे सेक्शन में लिखा हुआ है। तो स्टार्ट यूजिंग इट टू द फुलेस्ट। इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम्स डू लेट अस नो, एंड आई विल सी यू टुनाइट एट 9 PM। गॉड ब्लेस यू ऑल, कीप वर्किंग हार्ड, बेस्ट ऑफ लक।